નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મારી યુટ્યુબ ચેનલ સંજય પટેલ માં આપ સૌનું હાર્દિક સ્વાગત છે મિત્રો આજના વિડીયોની અંદર આપણે ધોરણ છ વિષય છે હિન્દી જેનો પાઠ ચાર કે જે સત્ર એક ની અંદર આવે છે જેનું નામ છે ગિનતી ઇક્યાવન સે સો આ પાઠના સ્વ અધ્યયન પ્રશ્નો અને તેના જવાબો વિશે શીખવાના છીએ વિદ્યાર્થી મિત્રો જો તમે મારી ચેનલમાં નવા હોય તો મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો

वीडियो पर क्लिक कर सो तो तुमने वीडियो जो से पीडीएफ पर क्लिक कर सो तो तुमने पीडीएफ जो से तो आशा राखो अमरी एप्लिकेशन आप सब ने गम से जरूर डाउनलोड कर जो मित्रों तो चलो मित्रों हम अपने शुरू करिए पाठ चौथो प्रश्न एक सही जोड़ मिलाकर लिखिए तो यहाँ पर हमें संख्या जो है वह शब्दों में और अंकों में दी गई है हमें उनकी जोड़ मिलाकर उसे लिखनी है तो चलिए देखते हैं किस प्रकार से होगा अंकों में उन्नासी शब्दों में उन्नासी लिखा जाएगा इस प्रकार पचपन उनहत्तर निन्यानबे चौसठ तिरपन पचहत्तर बहत्तर अठावन इक्यासी छियासठ सत्तर पचासी नब्बे और तिरानबे इस प्रकार हम सही जोड़ मिलाकर अंक और शब्दों में लिख देंगे दूसरा प्रश्न सही जोड़ मिलाइए तो इसमें भी हमें वही करना है जिसमें पहला है तिरसठ इसलिए पाँच नंबर आएगा दूसरा है अठहत्तर इसलिए सात उन्नासी इसलिए सात नंबर आएगा तीसरा है अड़सठ यानी कि दो नंबर आएगा उसके बाद है बहत्तर यानी कि छ नंबर आएगा उसके बाद है पैंसठ यानी कि एक नंबर आएगा उसके बाद है यानी कि चार नंबर और आखिरी वाला है सड़सठ यानी कि तीन नंबर आएगा प्रश्न दो उल्टी गिनती लिखिए देखिए यहां पर हमें सीधी गिनती नहीं लिखनी है पर उन उल्टी गिनती लिखनी है जैसे कि सो तो उसके बाद निन्यानवे उसके बाद आएगा अट्ठानबे सत्तानवे छियानवे पचानवे चौरानवे तिरानवे और बानवे और इक्यानवे अगला है साठ तो उसको हम इस प्रकार लिखेंगे उनसठ अट्ठावन सत्तावन छप्पन पचपन चौवन तिरपन बावन और इक्यावन प्रश्न तीन सही विकल्प चुनकर बॉक्स में सही का निशान कीजिए पहला इक्यावन के बाद आने वाला अंक है तो इक्यावन के बाद बावन आता है दूसरा इक्यासी से पहले आने वाला अंक है तो इक्यासी से पहले आएगा अस्सी तीसरा सबसे पहले आने वाला अंक कौन सा है तो इनमें जो अंक दिए गए हैं, उनमें सबसे पहले आने वाला अंक है उनसठ इक्यावन चौथा दूसरे स्थान में कौन सा अंक आएगा तो दूसरे स्थान पर आने वाला अंक होगा अड़सठ पांचवा सबसे छोटा अंक कौन सा है तो इनमें जो दिए गए हैं, उनमें से सबसे छोटा अंक है छप्पन चौथा प्रश्न इक्यावन से सौ तक गिनती बोलते हुए क्रमशः अंकों को जोड़कर चित्र बनाइए और रंग भरिए। विद्यार्थी पर आपको, जो दी गए, उस को आपको जोड़ना है और जोड़ते ही एक बहुत ही अच्छा चित्र बनेगा उस चित्र में आपको रंग भरना है पांचवा प्रश्न क्रमशः शब्दों में लिखते हुए गिनती पूर्ण कीजिए देखिए यहाँ पर हमें कुछ शब्द लिख कर दिए हैं जो शब्द नहीं है वह हमें लिखने हैं तो सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं इकसठ से तो उसके बाद आएगा बासठ तिरसठ चौसठ पैंसठ हमें दिया गया है इसलिए हम आगे का लिखेंगे छियासठ सड़सठ अड़सठ उनहत्तर हमें दिया गया है इसलिए आगे का लिखेंगे सत्तर इकहत्तर बहत्तर तिहत्तर दिया गया है इसलिए आगे का लिखेंगे चौहत्तर पचहत्तर छिहत्तर सतहत्तर दिया गया है इसलिए अठहत्तर उन्नासी और अस्सी हमें दिया गया है तो इस प्रकार हम गिनती लिख देंगे अगला निम्नलिखित चित्रों के नीचे उनके नाम लिखिए तो पहला जो है वह है तकिया दूसरा है कंगी तीसरा चारपाई चौथा अलमारी पांचवा घड़ी छठा फल सातवां खपरेल और आठवां है घर प्रश्न सात कोष्टक में दिए गए सर्वनाम शब्दों को चुनकर रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए पहली आप कहते तो ठीक ही होगा दूसरा मैं फिल्म देखना चाहता हूं तीसरा मेरे खाने में कुछ गिर गया चौथा देखो तो कौन आया है वह पढ़ने में बहुत तेज है प्रश्न आथ, निम्नांकित सहत, संकेतों को पहचान कर नाम लिखिए जिसमें पहला है आगे बंप है दूसरा है अंतरदर्शक तीसरा रेलवे फाटक और चौथा है खतरा विद्यार्थी मित्रों अब पाठ चार